नीली, बहुत भूख लगी है, आज खाने में क्या है? दाल चावल। दाल चावल? लेकिन वो तो कल भी खाए थे। हाँ वो तो है, पर आज ना मेरी तबीयत सख्त खराब है। आज आप प्लीज फिर से दाल चावल खा लें, कल मैं आपको कुछ फ्रेश बना दूंगी। क्या मतलब है तुम्हारा दाल चावल खा लो? हर वक्त कोई ना कोई बहाना ही होता है तुम्हारा। दाल चावल खा लो, मुझे फ्रेश खाना चाहिए अभी के भी। लेकिन उसे मेरी तबीयत। लेकिन कुछ नहीं, मुझे फ्रेश खाना चाहिए बस। बल्कि इसी वक्त उठो, मुझे चिकन बना के दो 5 मिनट के अंदर अंदर। लेकिन उसे 5 मिनट के अंदर तो पॉसिबल नहीं है। मैं कुछ नहीं सुन रहा, मुझे चिकन चाहिए 5 मिनट के अंदर अंदर। अभी खाता हूं मैं दाल चावल। मौला सबकी सुनता है, वो मौला सबकी सुनता है, वो मौला सबकी सुनता है, पर किसी किसी को चुनता है वो मौला। 5 मिनट से ज्यादा देर ना लगे। भला 5 मिनट में चिकन कैसे बन सकता है? ओजी, खाना रेडी है, बस मैं अभी लेकर आई। क्या 5 मिनट का बोला था? ये तो 4 मिनट में ही खाना रेडी होने वाला है। बीवियों पर थोड़ा रौब रखो तभी ठीक रहती हैं। ये क्या है? ये चिकन 5 मिनट में सिर्फ ऐसा ही चिकन बन सकता है। खाएं अब। वो थोड़ी दाल ही डाल देती।